क्या तुमने कभी सोचा जितनी देर में तुम चीखते हो उतनी देर में दुनिया में क्या क्या हो जाता है? आओ बताता हूँ। अब देखो, अगर मैं नॉर्मल इंसान की बात करूँ तो उसे चीखने में आधे सेकंड से 1 सेकंड लगता है, और इतनी देर में दुनिया में 4 लोग आ जाते हैं और 2 चले जाते हैं, और लाखों रुपया लोग 1 सेकंड में ट्रांसफर कर देते हैं एक दूसरे के बैंक अकाउंट में। हजारों लोग सो जाते हैं, हजारों लोग उठ जाते हैं, और हजारों लोग बर्थडे मनाते हैं अपना। और अभी और सुनो, ये जो तुम अभी कर रहे हो ना रील देखना, ये लाखों लोग कर चुके होते 1 सेकंड में। इतनी चीजें हो जाती है 1 सेकंड में, और तुम ची छू करते रहते हो।